नमस्कार दोस्तों, अगर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, गले से सीटी जैसी आवाज आ रही है या फिर बार बार आपको खांसी या दमा की शिकायत हो रही है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अस्थालिन रेस्पिरेटर सॉल्यूशन के बारे में। इसमें होता है सल्बूटामॉल, जो कि हमारे फेफड़ों की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है ताकि सांस लेना आसान हो जाए। इसे नेबुलाइजर में डालकर इनहेल किया जाता है। ये सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। इसके प्राइस के बारे में बात करें गाइस, तो ये आपको मात्र 17 रुपए का देखने को मिल जाता है और बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के या बिना डॉक्टर के सलाह के आप इस सोल्यूशन का इस्तेमाल ना करें।